आज मैंने अपनी गर्लफ्रेंड को रोमांटिक मूड में कहा, जानू मैं सदके जाऊं तुम्हारे। तो आगे से कहती है, हरामदिया काम ते भी जाया कर। मैं अपनी अम्मा नु की कहां दी, मुंडा वेला सो लो दसो यार, वेले ऐसी टेंशन मशूका नु है और ये समझिए कि मैंने इसके साथ शादी कर लेनी है। ते भाई सही समझिए ना, शुक्र किता कुड़ी सेट हुई है कोई, नहीं तो 2 साल में खुसरा ही सेट किते आसी। और समझ नहीं आती कि खुसरे को मैंने सेट किया हुआ था या खुसरे ने मुझे सेट किया हुआ था, क्योंकि वो मेरी हर जरूरत को पूरा करता था। दुर्फिटे मुंह, यानी कि इजी लोड भी देता था, पैंट टी शर्ट भी गिफ्ट कर देता था, परफ्यूम, यू नो व्हाट आई मीन।